तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo Y19 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होगा तो इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। उसके बाद Vivo Y19 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Vivo Y19 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको आना है शॉर्टकट एसेबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसमें नीचे एक सेटिंग मिलेगा एसेबिलिटी का, तो अब आपको एसेबिलिटी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद ऑडियो एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपका मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा सबसे ऊपर। यह सेटिंग आपके साउंड को इन्हेंस करने के लिए दिया होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका Vivo Y19 5G का आवाज़ बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। आपको अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है, आपको सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको सिस्टम पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद नीचे देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो गया है। अब आपको इसमें नीचे आना है। बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, तो यह सेटिंग आपके मोबाइल में बंद होगा। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन करते ही आपका Vivo Y19 5G का आवाज़ बहुत ही बूस्ट हो जाएगा। तो ये 3 आपको इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।